Hello students, welcome you all in our class, the class of accountancy in class 12, where we are dealing about the debenture, the issue of debenture, which is a very important and very interesting chapter of second term. And in this chapter we have dealt a lot of concept and a lot of accounting treatment regarding the issue of debenture, and came to know that the accounting treatment of issue of debenture is very much similar with the accounting treatment of shares that we have discussed in the previous term, term 1, and very much easy and interesting regarding the practical aspect of the numerical. Okay, so where we have dealt with the accounting treatment or with the concept of debenture, with the use and the accounting treatment related to that, and where we have dealt regarding the accounting treatment of issue of debenture, premium, discount, calls in arrear, calls in advance, and these things as we have dealt with the question. And today we will sum up all these concepts as the concept of premium, as the concept of advance and arrear in the same question, and try to make full command on the question so that the numerical perspective, numerical aspect of the issue of debenture could be very much clear to you all. So let's see a practical example, a practical question before you, so that we could have a clear command on the debenture, issue of debenture, and the various terms related to that. So let us take an example. Suppose ABC Limited issued, ABC Limited issued is a company issued 12% 100 debenture of 100 each amounting hundred at 10% premium, which was payable as Rupees 10 on application, Rupees 20 on allotment, Rupees 30 on first call, and Rupees 40 and remaining on second and final call with security premium. And the additional information is given to you that a debenture holder, Mr. A, A holding 1 holding 10 share failed to pay call money, whereas another debenture holder, Mr. B, holding 5 debenture
5 debenture paid call money along with allotment amount. Now you are required to pass journal entry for the following cases. Okay, I repeat. ABC Limited ने 10% वाले 100 डिबेंचर को इशू किया ऑफ रुपीज 100 ईच विथ 10% प्रीमियम. ठीक है, अब इस 10% प्रीमियम की अमाउंट को हम कलेक्ट करेंगे और इसकी कलेक्शन कैसे करेंगे. 10 रुपए ऑन एप्लीकेशन, 20 ऑन अलॉटमेंट, 30 ऑन फर्स्ट कॉल और रिमेनिंग ऑन सेकंड कॉल एंड फाइनल कॉल विथ सिक्योरिटी प्रीमियम रिजर्व. ठीक है, अब आपको बताया गया एज एडिशनल इंफॉर्मेशन, अ डिबेंचर होल्डर मिस्टर एक्स, अ डिबेंचर होल्डर मिस्टर एक्स, मिस्टर ए सॉरी होल्डिंग कैंड डिबेंचर फेल टू पे कॉल मनी and whereas another debenture holder who have Mr. B holding 5 share paid call money along with the allotment. आपको करना क्या है, करना है आपको journal entry for the above case. ठीक है, so let us see what is the accounting treatment for the above. As we very well know that the sequence of accounting treatment, sequence of journal entry is very much clear to all of us. That is RD, BR, DR. RD means receive and then due, and DR means due and then receive, and again DR means due and then receive. This is for application. This is for allotment and this is for cause. The sequence should be critically followed. It should be strictly followed when we record the transaction of the issue of debenture. So let us read. When we talk about the debenture application, initially we will record the receiving and then we record the due. It is very much simple because it is not including any debenture, any premium or discount and any failure or advance, and that therefore the normal entry will take place as per the format that bank account will be debited to share, you can say debenture application account. Okay, and a part of that we will consider, if we will consider the entry of due, it will debenture application account debit to 10% debenture account. ठीक है, अमाउंट की जहां तक बात करें, this 10 rupees will be multiplied with the number of debenture, that is 100. Okay, so 100 into 10, that is 1000, will be the value of applications receiving, and as well as the transfer of applications amount is the capital amount. Okay, hope this concept is very much clear to you. इसके बाद जब हम अलॉटमेंट की बात करेंगे तो अलॉटमेंट में भी तकरीबन वही सारी एंट्रीज होंगी. ठीक है, वेयर व्हेन वी टॉक अबाउट द एंट्री ऑफ ड्यू, इट विल डिबेंचर
allotment account debit to 10% debenture account, and when we talk about the receiving entry, it will debited with the bank account to debenture allotment account. Hope this entry is very much clear to you, and the amount related to that is again the value of transaction with the number of debenture, that is 20,000. Okay, but when we talk about the first call, but another important thing that here the advance is recorded, therefore a little bit change will took place, as this change will shown in the books in the following manner. As we know the format of journal regarding the column of date, particular amount, LF, amount debit, and amount credit. Okay, where the bank account will be debited with the advance allotment, with the debenture allotment account, and a part of the allotment amount we have also received some advance as given by Mr. B, that is given for calls account. So number of debenture of Mr. B is 5, and he pays the entire amount due on the first call and second call. So in the first call it could be seen as 30, but in the second call it is not clearly given. So in that case the value will be 110 minus 60 rupees. Okay, 60 rupees को 110 में से माइनस कर देंगे तो ये जो है 50 रुपीज है हमारा आ जाएगा सेकेंड कॉल की अमाउंट. ठीक है, तो सेकेंड कॉल और फर्स्ट कॉल दोनों मिलाकर के 80 रुपए इन्होंने एडवांस में दिए. अलॉटमेंट का पूरा पैसा सारे डिबेंचर होल्डर्स से मिला, तो ऐसी कंडीशन में 100 इंटू अलॉटमेंट की अमाउंट 20. ठीक है, ये पैसा हमें कलेक्ट होगा एज रुपीज 2000, एंड दिस एडवांस इज वैल्यूड एट 400. देयरफॉर द टोटल अमाउंट विल बी कलेक्टेड हियर एज रुपीज 2400. ओके, होप दिस कॉन्सेप्ट इज वेरी मच क्लियर टू यू. हमने अलॉटमेंट का 100 शेयर डिवेंचर का 20 रुपए के हिसाब से कलेक्ट किया, और 5 डिवेंचर का 80 के हिसाब से कॉल मनी एडवांस में कलेक्ट किया, और इस तरीके से दोनों मिलाकर के हमने कुल 24 रुपए कलेक्ट किए. ठीक है, फिर जब इसके बाद फर्स्ट कॉल की बात करेंगे हम, तो डिवेंचर फर्स्ट कॉल के ड्यू की एंट्री, डिबेंचर फर्स्ट कॉल अकाउंट डेबिट टू डिबेंचर, और यू कैन से 12% डिबेंचर, 12% डिबेंचर. ठीक है, जो रेट ऑफ इंटरेस्ट था हमारा, कूपन रेट भी हम कहते हैं इसको. ठीक है, 12% इंटरेस्ट जो है हमारा कूपन रेट था क्वेश्चन में. ठीक है, आप उस ऊपर रेट को यहाँ मेंशन कर देंगे, और अमाउंट हो जाएगी हमारी कितनी, 100 डिबेंचर का 30 रुपीज के हिसाब से 3000 हम डिमांड करेंगे, है ना. अब जो एंट्री बताने में जा रहा हूँ वो सबसे इम्पोर्टेंट एंट्री है, दैट इज द मोस्ट कंफ्यूजिंग एंट्री, क्योंकि वहाँ पे एरियर और एडवांस दोनों है. और इस एंट्री को ठीक से समझने का प्रयास करें, क्योंकि इस एंट्री में दोनों ही चीज़ें आपकी क्लियर हो जाएंगी.
बार फिर से समझने करने की कोशिश करते हैं हमारे इस एप्लीकेशन फर्स्ट कॉल की रिसीविंग एंट्री में मिस्टर ए जिन्होंने पैसा एडवांस में दे जिन्होंने कॉल का पैसा नहीं दिया है उनकी अमाउंट भी कलेक्ट नहीं होगी एज वेल एज मिस्टर बी जिन्होंने एडवांस में पैसा दे दिया है उनकी अमाउंट भी कलेक्ट नहीं होगी लेकिन दोनों की रिकॉर्डिंग अलग अलग होगी। एज सबसे तो पहले बात करें हमें फ्रेश पैसा मिलेगा कितने का बैंक अकाउंट हमने 100 शेयर मांगे थे 100 शेयर से पैसा मांगा था जिसमें से 15 का नहीं मिलेगा एज 10 डिबेंचर ऑफ मिस्टर ए 5 डिबेंचर ऑफ मिस्टर बी ठीक है तो रिमेनिंग 85 का पैसा हमें मिलेगा विद द कंसर्न वैल्यू रुपीज 30 ठीक है बैंक अकाउंट विल बी डेबिटेड विद रुपीज 30 ठीक है इसके बाद जो पैसा हमें मिस्टर ए से ऑलरेडी मिल चुका है उस पैसे को कॉल इन एडवांस में यूज करते टाइम हम 5 रुपए के जो डिबेंचर हैं उनकी कंसर्न वैल्यू के साथ डेबिट करेंगे ठीक है आउट ऑफ 80 ओनली 30 रुपीज इज कंज्यूम्ड हेयर ओके सो दैट इज व्हाई द 5 विल बी मल्टीप्लाइड बाय द वैल्यू ऑफ दिस ट्रांजेक्शन ओनली एज वी नो दैट वी हैव कलेक्टेड 80 रुपीज बट ऑन दिस ट्रांजेक्शन वी विल यूज ओनली 30 रुपीज ठीक है तो इन दोनों को डेबिट करेंगे और क्रेडिट में हमारा हो जाएगा 212% डिबेंचर फर्स्ट कॉल अकाउंट इस तरीके से जब हम रिकॉर्डिंग करेंगे तो हम ये पाएंगे 85 और 5 90 डिबेंचर का ही पैसा हमें मिला और इस कारण 90 डिबेंचर की कलेक्शन को दिखाने के बाद हम अल्टीमेटली 10 डिबेंचर की एरियर अपने आप से इम्प्लाइड तरीके से दिखा देते हैं दूसरा तरीका कहता है कि इस कॉल से एरियर की अमाउंट को डेबिट कर सकते हैं आप और ऐसी कंडीशन में 10 डिबेंचर होल्डर को कॉल से एरियर के नाम से भी डेबिट करना होगा ठीक है इनके बीच जो कॉल से एरियर है उसको भी हम चाहें तो डेबिट करें है ना 10 रुपये का 10 डिबेंचर का 30 रुपये के हिसाब से लेकिन ऐसी कंडीशन में ये जो 90 रुपये है वो 90 डिबेंचर है वो 90 नहीं बल्कि 100 हो जाएगा ठीक है देयर इज बोथ ऑप्शन आइदर यू मे शो द कंप्लीट वैल्यू ऑफ डिबेंचर बाय शोइंग कॉल इन एरियर और यू मे द नेट वैल्यू ऑफ डिबेंचर बाय रिड्यूसिंग द कॉल इन एरियर चॉइस इज योर्स ठीक है इसके बाद जब अमाउंट की बात करें तो 5 3 = 15 8 3 = 24 + 1 = 25 2150 and 5 3 = 15 ओके सो दिस अमाउंट विल बी डेबिटेड एंड द सम टोटल ऑफ ऑल दीज दैट इज 2700 विल बी क्रेडिटेड ठीक है अब इसके बाद हम जब रिसीविंग के बाद जब फर्स्ट सेकेंड एंड फाइनल कॉल की ड्यू की एंट्री करेंगे एज वी हैव सीन दैट प्रीमियम इज ऑल्सो गिवन हेयर ठीक है तो प्रीमियम की कंडीशन में हम क्या करते हैं प्रीमियम को क्रेडिट करते हैं ठीक उसी तरीके से प्रीमियम को यहाँ भी क्रेडिट किया जाएगा ठीक है ऐसी कंडीशन में इसकी एंट्री क्या हो जाएगी मैं इरेज नहीं कर रहा हूँ यहाँ पर लिख दे रहा हूँ एंट्री को ठीक है ताकि आपको प्रॉपर याद दिला सकूँ ठीक है जब हम ड्यू करते हैं तो डिबेंचर सेकेंड एंड फाइनल कॉल अकाउंट डेबिट करेंगे 212% डिबेंचर टू सिक्योरिटी प्रीमियम रिजर्व ठीक है इसके बाद जब हम पैसे को रिसीव करेंगे तो बैंक अकाउंट डेबिट करेंगे विथ 85 डिबेंचर्स ठीक है और कॉल्स इन एडवांस जो हम ऑलरेडी रिसीव कर चुके हैं उसको यूज करने के कारण कॉल्स इन एडवांस को डेबिट करेंगे विथ 5 डिबेंचर्स ठीक है
अगर हम चाहें कॉसिन एरियल दिखाना तो कॉसिन एरियल को हम डेबिट करेंगे, ठीक है, आइदर इट विल डायरेक्टली रिड्यूस ऑल्सो, ठीक है, और इन तीनों के टोटल से हम डिबेंचर सेकेंड एंड फाइनल कॉल को क्रेडिट कर सकते हैं, ठीक है, जिसकी वैल्यू हो जाएगी इन तीनों का सम टोटल, ठीक है, और अमाउंट जो है मल्टीप्लाई करके हम बड़ी आसानी से निकाल सकते हैं। तो इस तरीके से हमने देखा कि डिबेंचर होल्डर अगर पैसा देते हैं तो नॉर्मल रिकॉर्डिंग होगी, अगर नहीं देते हैं तो एरियर की रिकॉर्डिंग होगी, आइदर एरियर में रिड्यूस द ट्रांजेक्शन, अगर एडवांस में देते हैं तो जो पैसा हम एडवांस में रिकॉर्ड करते हैं मतलब कलेक्ट करते टाइम उस एडवांस को क्रेडिट किया जाएगा, लेकिन जब उस एडवांस को यूज़ करने की बारी आएगी तो उस एडवांस को हम डेबिट करेंगे, और इसकी हेल्प से जो है हमारा जितना पैसा हमने कलेक्ट किया है बैंक अकाउंट में डेबिट हो जाएगा। तो दिस वॉज द कंप्लीट ट्रीटमेंट ऑफ अ कंप्लीट क्वेश्चन विच इज हैविंग द प्रीमियम, विच इज हैविंग द डिस्काउंट, विच इज हैविंग द एरियर, विच आर ऑल्सो हैविंग द एडवांस। होप दिस कॉन्सेप्ट इज वेरी मच क्लियर टू यू, आई विल डील यू अगेन। हमने क्या किया, 12% की 100 डिबेंचर इशू किए थे और 100 ईच, इस 100 रुपीज़ को हमने प्रीमियम के साथ इशू किया तो ये पैसा 110 हो गया। अभी से 110 को हमने रिसीव कैसे किया, 10 रुपये एप्लीकेशन पे, 20 रुपये अलॉटमेंट पे, 30 ऑन फर्स्ट कॉल, रिमेनिंग 50 ऑन सेकेंड एंड फाइनल कॉल। ये 50 हमने कैसे निकाला, 110 में से इस कॉल वैल्यू को लेस करके, ठीक है। अब आपको कुछ एडिशनल इन्फॉर्मेशन दी गई दैट द डिबेंचर होल्डर ऑफ डिबेंचर होल्डर नेमिंग मिस्टर ए, उनके पास 10 डिबेंचर थे, उन्होंने कॉल मनी नहीं दी, और एक डिबेंचर होल्डर जो मिस्टर बी थे उनके पास 5 डिबेंचर थे, उन्होंने कॉल का पैसा अलॉटमेंट के साथ ही दे दिया। इसकी जब अकाउंटिंग ट्रीटमेंट करने निकले हम तो सबसे पहले हमने एंट्री की रिसीविंग की बैंक अकाउंट डेबिट टू डिबेंचर एप्लीकेशन अकाउंट, ठीक है, 100 मल्टीप्लाइड बाई 10 रुपीज 1000, इसी पैसे को हमने ट्रांसफर किया डिबेंचर एप्लीकेशन अकाउंट डेबिट टू 12% डिबेंचर 100 मल्टीप्लाइड बाई 10 1000। इसके बाद हमने अलॉटमेंट की ड्यू और रिसीव की एंट्री की, तो अलॉटमेंट की ड्यू की एंट्री हमने की डिबेंचर अलॉटमेंट अकाउंट डेबिट टू 12% डिबेंचर, पैसा जो है 100 मल्टीप्लाइड बाई 20 2000 यहाँ पे होगा। फिर इसके बाद इसकी रिसीविंग की एंट्री प्रॉपर वे में हमने करनी शुरू की, क्योंकि यहाँ से थोड़ी वेरिएशन हमें देखने को मिली है, तो ऐसी कंडीशन में हमने वेरिएशन को प्रॉपर तरीके से दिखाया, क्या बैंक अकाउंट डेबिट टू डिबेंचर अलॉटमेंट टू कॉल्स इन एडवांस। डिबेंचर अलॉटमेंट में हमने डाले 100 डिबेंचर के 20 रुपये, कॉल्स में डाले हमने 5 डिबेंचर के 80 रुपये, दोनों को मिला के 2400 रुपये हमने डाले बैंक अकाउंट में, और अंत में डिबेंचर फर्स्ट कॉल की हमने बात की। इसके बाद डिबेंचर फर्स्ट कॉल में हमने जब ड्यू किया तो 100 डिबेंचर का 30 रुपये के हिसाब से 3000 मांगा, लेकिन हमें मिला केवल 85 डिबेंचर का पैसा, तो बैंक अकाउंट डेबिट 85 × 30, 5 का पैसा हम ऑलरेडी पा चुके थे, तो 5 × 30 हमने कॉल से एडवांस के नाम से डेबिट किया, और इसके बाद इन दोनों को सब टोटल करके बैंक डिबेंचर फर्स्ट कॉल में दिखा दिया। अगर आप चाहें तो कॉल सिंह एरियर के नाम से 10 रुपये डेबिट करके इस ट्रांजेक्शन की वैल्यू को 100 डिबेंचर के रूप में भी दिखा सकते हैं, ठीक है। इसी क्रम को हमने आगे बढ़ाया सेकेंड एंड फाइनल कॉल पे, जहां ड्यू की एंट्री में डिबेंचर सेकेंड एंड फाइनल कॉल डेबिट किया टू 12% डिबेंचर टू सिक्योरिटी प्रीमियम। सिक्योरिटी प्रीमियम की अमाउंट 10 रुपीज़ थी, तो इस 10 रुपीज़ को हमने यहाँ पे रिकॉर्ड किया, है ना, 10 रुपीज़ को रिकॉर्ड किया 100 डिबेंचर्स के रिगार्डिंग, ठीक है, और रिमेनिंग 40 रुपीज़ को हमने रिकॉर्ड किया 100 रुपीज़ के रिगार्डिंग। इस तरीके से हमने टोटल 100 डिबेंचर का 50 रुपये
सेकंड कॉल पे मांगा और उसमें से 85 डिबेंचर का केवल हमें पैसा मिला और 5 का ऑलरेडी मिल गया था, इसलिए कॉल से एडवांस डेबिट किया। इन दोनों को जोड़ करके हमने डिबेंचर सेकंड एंड फाइनल कॉल पे शो कर दिया। होप दिस कॉन्सेप्ट इज वेरी मच क्लियर टू यू ऑल एंड द कॉन्सेप्ट ऑफ डिबेंचर इज वेरी मच क्लियर टू यू ऑल। थैंक यू वेरी मच।